हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल हैं सब भाई लोगों? बढ़िया ही होंगे। तो भाई लोगों, हम जा रहे हैं बरेली। मैं हूं विनय और मेरे साथ हैं दो भाई, जसवीर अलावत और आदित्य पातलान। तो भाई हम जा रहे हैं बरेली सामान लेने बाइक से, गदरपुर टू बरेली। तो भाई यहाँ से है लगभग 450 किलोमीटर बरेली। तो आज भाई हम जिम का सामान लेकर आएंगे, तो आपको दिखाते हैं, फिर आगे से जिम का सामान भी दिखाएंगे और रोड का व्यू भी दिखाएंगे। रोड पर क्या क्या अच्छी चीज़ हैं बरेली रोड पर, तो देखिए। तो फिर मिलते हैं फिर भाई लोगों आगे। ये देखिए भाई लोगों, पूरा एंजॉय कर रहा हूँ मैं, अकेला हूँ बाइक पे। ये आगे मैं ही चल रहा हूँ आपके सामने। ये देखिए हवा ख़राब हो रही है, एक तो हवा इतनी तेज़ चल रही है, बस पूछो मत। ठीक है भाई लोगों, आगे मिलते हैं फिर। भाई लोगों, आपके सामने मैं चल रहा हूँ और ये देखिए, ये काफ़ी इंजॉय करा जा रहा है। तो आज बहुत खुशी है, आज हम जिनका सामान लेके आ रहे हैं। गांव में सामान आएगा तो बाद कच्चे मारेंगे जिम। तो आप हमारे वीडियो में ऐसे ही बने रहिए। ये आ गया टोल प्लाजा, तो मिलते हैं फिर आगे।
तेज हवा चल रही है, बस पूछो मत। कम से कम इतनी तेज चल रही है, बहुत ज़्यादा लू चल रही है, बहुत गर्म लू। तो आप देख सकते हो, और काफ़ी तेज़ जा रहे हैं हम। इतनी तेज़ गर्मी लग रही है, बस दिमाग की दही हो रही है और खोपड़ी भमभमा रही है। तो ये देखिए हवा में, देखो शर्ट कैसे उड़ रही है हमारी। तो भाई दिखाते हैं फिर आपको और आगे से, ऐसी वीडियो में हमारे साथ बने रहिए, आगे से आपको दिखाते हैं। तो भाई लोगों ये देखो मेरे सामने एक आदमी कैसे पीछे खड़ा है और गाड़ी का गेट खुला हुआ है। तो ये आप देख सकते हो, काफ़ी गलत है ये, किसी को चोट भी लग सकती है। तो भाई ऐसा कृपया नहीं कीजिए, क्योंकि कोई भी बंदा गिर सकता है पीछे से। और फिर दिखाते हैं आपको आगे से। बरेली पहुंचने वाले हैं भाई लोगों हम, और बरेली जाकर आपको एंजॉय करवाएंगे सामान का, टेम्पल वगैरह दिखाएंगे आपको। और ये देखिए काफ़ी खूबसूरत लग रहा है यहाँ पर, पेड़ देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। तो आप देख सकते हो काफ़ी व्यू अच्छा है इधर का। ये देखिए एक शिकारी भाई साहब ख़त्म हो रहा था पीछे, और एम्बुलेंस आ रही है। एम्बुलेंस को रास्ता देने के लिए पीछे वाले को हम साइड देते हैं। एम्बुलेंस जाने के लिए भाई लोगों पूरा सपोर्ट कीजिए करो। आप कहीं भी हो, कहीं भी ऑल इंडिया रहते हो, तो एम्बुलेंस को जगह दीजिए और उसको सपोर्ट कीजिए। कोई भी मरीज इसके अंदर हो सकता है, कैसे हैं, किस हालत में है, और हो सके तो साइड ज़रूर दिलवाइए और तुरंत साइड दीजिए। ये देखिए, और हम ये देखिए ये हमारे साथ में है वो, और हम आए हैं बाइक से, जा रहे हैं बरेली। तो भाई लोगों दिखाते हैं फिर आपको आगे से। ये देखिए साथ में हमारे लड़का है, और हम टेस्ट के
लिए रुके थे, और रेस्ट भी ज़रूरी है भाई साहब, काफ़ी दूर है। तो भाई बरेली पहुँच के तुम्हें दिखाएंगे। बरेली कब आएगा यार, परेशान हो गए यार आज तो हम। चलो मिलते हैं सीधा बरेली। भाई हमारे सामने एक बाइक स्कूटी वाला परेशान है, पूछते हैं भाई इसको क्या प्रॉब्लम है। तो पूछते हैं साइड में लगाकर, भाई क्या प्रॉब्लम है आपको। तो भाई उस स्कूटी वाले का तेल ख़त्म हो रखा था, तो हमने उसकी थोड़ी हेल्प करी, पैर लगाकर पेट्रोल पंप तक उसको पहुंचवाया। तो भाई कभी भी कोई बंदा ऐसे मिले गर्मी में या वैसे कोई परेशान हो तो कृपया उसकी हेल्प करें रास्ते में। तो हम लोग यही कहना चाहते हैं, आप भाई लोगों से हेल्प करोगे आपको मज़ा आएगा, आपको दुआएं मिलेंगी और आप आगे लाइफ में आगे बढ़ोगे।
दुआएं मिलेंगी तो सब कुछ मिलेगा भाई लोगों। और ये आ गया आपका बरेली का टोल प्लाजा। तो यहाँ से भाई बरेली चालू हो गया है। वो देखिए हम ले गए निकाल के साइड में गए। तो भाई वो मैं चल रहा हूँ आगे। ठीक है भाई, मिलते हैं फिर आगे। ये देखिए आप देख सकते हैं हमारे सामने 2 पुलिस वाले जा रहे हैं और ना ही इनके सर पे दोनों के हेलमेट है। ये देखिए भाई लोगों हम पहुँचे हैं जिम का सामान लेने बरेली। तो हमें सामान तो मिल गया है। ये देखिए दोस्तों, ये 24 फिट कंपनी की हैं। ये 17.5 kg के डंबल हैं 2। ये हमारे मेटल में आ गए 5-5 kg के 2 डंबल। ये देखिए दोस्तों, ये हम बरेली पहुँचे हुए हैं। आपको शॉप का एड्रेस दिखा देते हैं। ये देखिए, ये हमारी शॉप का नाम है डायमंड स्पोर्ट्स। ये देखिए यहाँ पे होलसेल का रेट मिलता है स्पोर्ट का सब सामान और जिम का फिटनेस का इक्विपमेंट, जिम्नास्टिक गुड्स का A to Z यहाँ पे सामान मिलता है। तो दोस्तों आइए हम आपको जिम के ओनर से मिलवाते हैं। ये हमारे सर हैं जो शॉप के ओनर हैं और ये भाई हमारे यहाँ पे रिसेप्शन वाले हैं, अकाउंटेंट हैं। और ये हम आपको बता देते हैं हमारी शॉप कहाँ पर है। ये देखिए दोस्तों, ये बरेली हमारा जो जनपद है कोतवाली, इसके इसी के जस्ट सामने ये हमारी शॉप है और ये इनका मोबाइल नंबर है। तो दोस्तों बरेली में जब भी आना हो आप आ सकते हो। तो ये देखिए दोस्तों, ये सब जिम का सामान है। ये बेंच प्रेस है इनकी। ये देखिए, ये फ़िलहाल खुली हुई है, इसको जोड़ना पड़ता है। ये देखिए दोस्तों, ये बेंच बैट है। यहाँ पे स्पोर्ट वेयर वगैरह भी मिल जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे बहुत अच्छा रेट मिलेगा आपको। जब भी आना हो सामान लेना हो आप ले सकते हैं। देखिए दोस्तों, हमने जिम का सामान खरीदा है। ये विंटेज का तो 1 कुंटल दे दो। एम्ब्रॉयडरी कितने का? ये तो बहुत महंगा हो जाएगा। इधर मेरी है। तो दोस्तों मैं हूँ लेटेस्ट बाइक राइडर। ये विनय भाई हमारे लेटेस्ट बाइक राइडर जिम कोच, इनका यूट्यूब पे चैनल है। आप इनकी वीडियो देख सकते हो, इनका बारे में
हमारा चैनल लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।